हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है जयंत और ओनली वन इन्वेंशन में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम एक ट्रक बनाने वाले हैं, तो स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। दोस्तों, इसमें आपको एक फेविकोल चाहिए, एक कटर और कार्डबोर्ड चाहिए, बस इतना ही। स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ट्रक बनकर तैयार हो चुका है। काफ़ी गुड लुकिंग है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, बेकार लगे तो डिसलाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।